पुरानी खांसी, जुकाम और कफनाशक रोगों के लिए कामकेतु रस और कचनार गुग्गल औषधि महत्वपूर्ण मानी जाती है। अगर आप पुरानी खांसी, जुकाम या कफ से परेशान रहते हैं, तो आप कामकेतु रस और कचनार गुग्गल दो दो बट्टी सुबह शाम ले सकते हैं। आप देखेंगे पुरानी छींकें, जुकाम, खांसी एकदम ठीक हो गया है।